अस्सलाम वालेकुम जैकी, क्या खा रहा है मेरा बेटा? What are you eating? What's that in your hand? What is it? अच्छा खा लो खा लो खा लो मेरा बेटा, खा लो बाबा, शोना बाबा, you can eat it. आपको ये बिस्किट बहुत प्यारा लगता है, बहुत मज़े का लगता है, बहुत अच्छा लगता है मेरे जैकी को। जैकी का फेवरेट बिस्किट है। हाँ, मेरा बेबी खा रहा है। यू ईटिंग इट? अच्छा खा लो खा लो खा लो, मम्मा नहीं आपको तंग करती। लेकिन ये आपने कितना सारा कचरा कर दिया है यहाँ पर। नाउ हु इज़ गोइंग टू क्लीन इट? What was that, Zaky? What happened? AC switch on हो गया? Is that the AC? Zaky is too busy eating. Are you done eating? Can I take it from you now? Can I take this, please? Zaky, can Mama take it? Can Mama take it? No? Yeah, he wants to eat it. Are you done eating? Oopsie. No, you don't need to clean it. I'll clean it myself. You can eat more. Okay. You want this, Zaky? You want it, baby? Zaku. Zaku. अच्छा ले लो सिट के जाओ, चलो ले लो। जैकी किधर जा रहे हो? इधर आओ, वापस आओ। ये अपनी सफाई के चक्कर में ना आप सारा बेड डर्टी कर रहे हैं। इधर आ जाए। हाँ, किधर किधर आ गए आप? मम्मा रिकॉर्डिंग कर रही है आपकी। आई एम रिकॉर्डिंग यू। हाँ जी, कैसा लगा आपको बिस्किट? आपको कैसा लगा जैकी बिस्किट? यम्मी बिस्किट, यम्मी है। मम्मा ले ले। यू वांट टू ईट मोर? यू वांट? जी सिट के जाऊंगी। इधर पकड़ो, अपने हाथ में पकड़ के खाओ। नहीं खाना और? आर यू डन? अच्छा ये लो, ये लो। नहीं लेना? अच्छा उसका दिल नहीं है अभी और। अच्छा लेना है, चलो ले लो। अच्छा, नहीं खाना? मैं खुद क्लीनिंग कर लूँगी मेरी जान। इट्स ओके। जी बेटा, एक मिनट जी मेरी जान। वो देखो जैकी ने फिर पकड़ ली। एक मिनट, ये देखो। अच्छा पहले देखो ना, आप इधर तो देखो जैकी क्या कर रहा है। Okay, you can put the voice up. It's okay. Okay, Zaky, now you can also watch TV with Umo, okay?